नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे इस छोटे से ब्लॉग में आपका। तो आज हम आए हैं अपने गांव के तालाब के पास, जो कि तालाब में मछली ढेर सारी है। उस मछली को कैसे पकड़ते हैं आओ हम दिखाएंगे कांटी की मदद से। कांटी में हम जो है अपना गूथा हुआ आटा लगा लेते हैं। लगाने के बाद देखो पानी में डाल देते हैं। कांटी इस प्रकार बनाए रहते हैं कि मछली इसे खाने आएंगी तो फंस जाती हैं इसमें। देखो एक मछली हम पकड़ भी लिए हैं, आपको दिखा दे रहे हैं पास से। देखिए कौन सी मछली है आप लोग बताइएगा कमेंट करके ज़रूर। और देखिए कितनी अच्छा तरीके से मछली को पकड़ लिया है।